एक जंगल में एक चालाक बंदर रहता था। वह पेड़ों पर झूलते हुए खूब मजे करता था। एक दिन उसे नदी पार करनी थी, लेकिन पुल नहीं था। तभी उसने देखा कि एक मगरमच्छ पानी में है। मगरमच्छ ने कहा, मैं तुम्हें पार ले जाऊंगा, लेकिन उसका इरादा बंदर को खाने का था। बंदर समझ गया और बोला, मेरा दिल पेड़ पर है, ले आऊं? मगरमच्छ ने हाँ कहा। बंदर जल्दी से पेड़ पर चढ़ गया और बोला, धोखा देना आसान नहीं। मगरमच्छ शर्मिंदा होकर चला गया। बंदर हंसते हुए बोला, समझदारी से काम लो, तभी बचोगे।